डेलीवरी पर आमे मदर मान गोटे काउंसलिंग करूँ जे समस्ते एक्सक्लूसिवली ब्रेस्ट फीडिंग करतु ता मतलब केवल माँ क्षीर छड़ा अन्य कौन खाद्य दिंतु ना बाहर फर्मुला दिंतुनि पानी पीवाई दिंतुनि केवल डॉक्टर परामर्श रे मेडिसिन दिंतु फीडिंग देवा परे डायरेक्ट ब्रेस्ट फीडिंग नेला परे किंबा आपण क्षीर को एक्सप्रेस कर देला परे किंबा जो मदर मान किसी भी प्रोब्लेम अच्छे जो आप फर्मुला फीड यूज कर गोटे काम करने कहता हूँ से बर्पिंग बर्पिंग मतलब पिलाटा को आप कांधरे पकेबे कि जंग पर पेट को शोबे शोक पिठी को थापुड़े ये बहुत जन यह केवल माँ छड़ा आप बापा जेजेबापा जेजेमा कहीं भी सदस्य करें कि इम्पोर्टाट गोटा आप प्रॉपर्ली करिया दरकार एवं अति कम 15 ରୁ 20 मिनट करिया दरकार प्रति थर एवं खाइबा परे सबु थर खाइबा परे या 15 ରୁ 20 मिनट करिए कारण यह बिना खाइबा इनकम्प्लीट तो आम बर्पिंग कहीं एडवाइस करूँ कहीं आपन जो पिला खाऊ थाए मदर मिल्क हो फर्मुला फीड हो किसी भी खाऊ थाए तो खाइबा सहित किसी एयर भी सहित शॉक कर दिए से एयर जदि पेट गला स्टोमाक डिस्टेंस नब इंटेस्टाइन डिस्टेंस नब जहाँफल से फर्दर खाଇବା नहीं पार ना आम मैंने कौन कर खाऊ जो खाद्य पेट फुल होगा कि एयर जब पलैगला आम ढकाट माड़ी बाहर करदे पार्छ किंतु न्यूबॉर्न बेबीर इसोफेजियल स्फिंक्टर प्रॉपर्ली फंक्शन करे ना जो फल से ए खाद्य जो गैसटा जो फॉर्मेशन एक्स्ट्रा गैस जो फॉर्मेशन हुए नहले गैसटा जो नहीं जाए खाद्य सहित ताहा बाहर करि पारे नहीं मिल्टा कौन मिल्टा हूँ आप बारंबार बारंबार क्षीर खाइले अधिक ए गैस फॉर्मेशन हुए तेणु बर्पिंग एक्स्ट्रा बेनिफिट कौन ना बर्पिंग एक्स्ट्रा बेनिफिट ये आप डाइजेशन हेल्प करे द्वितीय कथा हूँ यह हूँ पेरेन्ट्स सहित गोटे बॉन्डिंग सृष्टि करे बॉन्डिंग मतलब इमोशनल बॉन्डिंग मतलब हूँ आपण सहित पिलार कंटाक्टा बढ़ था जिन हूँ पिला को घोड़े बर्पिंग कर पिला को हाइपोथर्मिया हम ना पिलार आफेक्शन डेभलप कर इमोशनल रिलेशनटा बहुत इम्प्रूव कर तेणु प्रत्येक पिला को आप मदर मिल्क खातु फर्मुला खातु खाई सारा 15 ରୁ 20 मिनट निहाती बर्पिंग करेंगे बहुत दिन में हो राति हो डेफिनेटली बर्पिंग करेंगे जदि बर्पिंग करेंगे ताहले आप गैस बाहर सहित डाइजेशन इम्प्रूव कर एनादर बेनिफिट हूँ यार आपणकर कोलिक पेन पिला देखिए संध्या जो मैंने 21 दिन रू 6 मास 4 ରୁ 6 मास पर्यंत पिलांकर बहुत अधिक समय कांदुए संध्या राह छाड़ी कांदुए घंटे 2 घंटा कांदे जहाँ कले तुनी कर रही केवल बाहर बुलेले कि बर्पिंग कले कमिज तेणु बर्पिंग करने द्वारा आप कोलिक पेन चांस बहुत कमी जाऊँ तेणु प्रत्येक मदर फीडिंग पर डेफिनेटली आप